था, अच्छे ओवर के बाद उसको विश्राम करवाया है। इस तरह से मैच बदला था शेष गोपाल ने। विराट कोहली का विकेट, बहुत बड़ा विकेट, मतलब एक ये विकेट नहीं था। अगर वो दे यहाँ सवा से एबी डिविलियर्स को भी किया। गोपाल की बात करी आपने, उसके बारे में बस हो गई। बॉल डालने का प्रयास, बॉल आया नहीं, स्लो आया और बॉल पहुंचा नहीं, तो कैच बिल्कुल नहीं था। गोपाल की बात करते हैं, स्लो बॉल आता है इसके मामले आप बैट्समैन को थोड़ा सा मुश्किल होता है पढ़ने के बाद। बॉल और स्लो आया, इस पिच पे वो नहीं है, शायद बल्लेबाज एंजॉय करे, पढ़ के बॉल स्टिक करेगा तो बहुत अलग चीज, दो तरीके की गेंदबाजी देखने को मिलेगी आपको। स्पिनर्स का जमाना चल रहा है और अजिंक्य रहाणे उम्मीद करते हैं कि जिस तरह आरसीबी के खिलाफ 4 ओवर में सिर्फ 22 रन दिए और 2 बड़े विकेट, ये उसी तरह आज भी कमाल दिखाए। पहला ओवर जरूर अलेक्जेंड्रो सिर्फ 4 रन दिए, मौका है और 3 ओवर डालना है, लेकिन जब तक जरूर थोड़ा डाउट रहेगा पेस गोपाल के दिमाग में, क्योंकि रैना विद द टर्न बड़े शॉट करता रखते हैं, तो हमेशा दबाव महसूस करेंगे लेग स्पिनर्स। की बात करी, कोहली आगे निकल गए, रोहित शर्मा आगे निकल गए, आईपीएल में पीछे हैं, फॉर्म में आना बहुत आवश्यक और फॉर्म में आते हरा आईपीएल में।